हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लाई हूँ फ्रिज ऑर्गेनाइजेशन का वीडियो। जी हाँ, मैंने अपना फ्रिज जिस तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही थी। तो यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए ऑर्गेनाइजेशन का वीडियो लेकर आई हूँ। और इस ऑर्गेनाइजेशन में आप पाएंगे कि एक छोटे से फ्रिज में कैसे ढेर सारी चीज़ें रखी जा सकती हैं, वो भी बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड वे में, बहुत सही तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से। तो आइए चलिए मैं आज का वीडियो शुरू कर लेती हूँ। और वीडियो शुरू करने से पहले ये ज़रूर बोलूँगी कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ कि ये मेरा LG का 335 लीटर्स का फ्रिज है और डबल डोर का फ्रिज है, जिसमें कि फ्रीज़र अलग है और नीचे का एरिया अलग है। तो सबसे पहले हम शुरू कर देंगे इस फ्रीज़र वाले एरिया से। तो सबसे पहले जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये है मेरा फ्रीज़र, मतलब मेरे फ्रिज का फ्रीज़र। और इसमें मैंने क्या क्या रखा है वो मैं शुरुआत से आपको दिखाती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर रखे हैं कॉर्न। ये फ्रोज़न कॉर्न है, मतलब अमेरिकन कॉर्न है। इनको मैंने छील कर और इस एयर टाइट डिब्बे में स्टोर किया हुआ है। इस साथ ही इसमें रखी है ग्रीन मटर, ग्रीन पीस। तो जब मटर का सीज़न होता है तो मैं खूब सारी मटर एक साथ फ्रीज़र में स्टोर करती हूँ, क्योंकि मुझे मटर बहुत ज़्यादा पसंद है। और इस लोटे में है मलाई जमी हुई। तो मैं क्या करती हूँ कि जैसे ही मेरी मलाई इकट्ठी होती है मैं इस फ्रीज़र में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। और इसके बाद मैंने रखा है व्हिप क्रीम। तो व्हिप क्रीम क्या होता है, मैं जैसे केक वगैरह बनाती हूँ तो व्हिप क्रीम की ज़रूरत पड़ती है, तो इसे फ्रीज़र में ही रखते हैं। तो यहाँ पर मैंने व्हिप क्रीम रखा हुआ है। इसके अलावा इस डिब्बे में मैंने रखी हुई है चेरी, जो कि केक वगैरह में यूज़ होती है। तो इसे भी फ्रीज़र में मैं स्टोर करके रखती हूँ। और ये सारे डिब्बे मैंने 5 के डिब्बे के सेट रखे हैं। स्पेशली ये फ्रीज़र फ्री हैं, माइक्रोवेव फ्री हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ रखती हूँ। और इस डिब्बे में भी कॉर्न ही है, मैं आपको दिखा दूँ। तो कॉर्न मैंने ज़्यादा रखे हैं स्टोर करके। तो यहाँ पर भी कॉर्न ही है। जब मेरी बेटी है छोटी सी तो उसे कॉर्न बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं उसके लिए कॉर्न को हमेशा स्टोर करके रखती हूँ। और जब भी उसे इच्छा होती है तो कॉर्न की जो है मसाला कॉर्न बनाकर उसे देती हूँ। इसके बाद जैसा कि आप सबको पता ही होता है कि ये है हमारा आइस बॉक्स। तो यहाँ पर अभी आइस मैंने ज़्यादा नहीं रखी है, सिर्फ इसमें आइस रखी है, इतनी ही ज़रूरत होती है हमारे घर में। इसके बाद इस डब्बे में है छोटी छोटी सौंफ, जो कि केक वगैरह में यूज़ होती है, केक की गार्निशिंग में काम आती है। इसके अलावा सिल्वर बॉल्स, ये भी केक में ही काम आती है ज़्यादा। इसके अलावा मैं आपको दिखा दूँ, ये है चीज़। तो चीज़ मैं इस तरीके की लेकर आती हूँ। क्रश चीज़ होती है, 1 किलो का बड़ा पैक होता है और ये सस्ती भी पड़ती है। तो मैं क्या करती हूँ कि यहाँ से पैकेट फाड़ कर और चीज़ को यूज़ कर लेती हूँ और इस तरह से पैकेट करके और फिर फ्रीज़र में डाल देती हूँ। तो जैसे जैसे काम आती है वैसे वैसे मैं यूज़ करती जाती हूँ। और पीछे का जो ग्रीन डिब्बा है उसमें भी पीस ही रखे हैं, ग्रीन पीस ही हैं। तो मैं लगभग 2 बड़े डिब्बों में पीस को स्टोर करके रखती हूँ, क्योंकि हमारे घर में ग्रीन पीस सबको बहुत ज़्यादा पसंद है और अभी पीस का सीज़न नहीं आया है, तो इसलिए जो है सब जो है मज़े लेकर खाते हैं। और अब आते हैं फ्रीज़र के डोर की तरफ। तो फ्रीज़र के डोर में सबसे पहले तो है डार्क कंपाउंड चॉकलेट, जो कि चॉकलेट्स वगैरह बनाने की काम आती है, केक में भी काम आती है। इसके बाद से कुछ मसालों के पैकेट, और मुझे बिरयानी मसाला बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जब भी कोई राइस वगैरह बनाती हूँ तो मैं बिरयानी मसाले का यूज़ करती हूँ। इसके अलावा आप देख सकते हैं सारी बिरयानी मसाले ही हैं, 1-2 और कबाब के मसाले होंगे। और ये सारे मसाले मैं ऑनलाइन मंगाती हूँ, या फिर मेरी दीदी हैं दुबई में, तो वो लाकर मुझे ढेर सारे मसाले एक साथ देती हैं। तो मैं इन्हें फ्रीज़र में स्टोर कर लेती हूँ। इससे क्या होता है कि जब वो जो भी 2-3 साल के बाद आती हैं तो 2-3 साल तक मेरे ये मसाले बहुत अच्छे से चल जाते हैं। इसके अलावा जैम की बड़ी शीशी, जैसे मैं 1 पर 1 फ्री अगर स्कीम है तो जैम ले आती हूँ। और तो क्या होता है कि एक डिब्बे को मैं फ्रीज़र में डाल देती हूँ, एक डिब्बे को मैं नीचे यूज़ में रखती हूँ। अब इसके बाद फ्रीज़र के डोर का जो नीचे वाला पार्ट है वहाँ मैं आपको दिखा दूँ। तो ये कांच के जार हैं, छोटे छोटे डिब्बे हैं। इनमें मैंने रखा है मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर मिठाइयों में काम आता है और इन दोनों डिब्बों में मिल्क पाउडर है। साथ ही अभी जो है बाजरे का आटा जो है मेरे पास थोड़ा सा था, तो इसे मैंने इस डब्बे में करके फ्रिज में डाल दिया है, क्योंकि मेरी बेटी को बाजरे की राबड़ी बहुत पसंद है। और बाजरे का आटा बाहर रखते हैं तो ख़राब हो जाता है, सर्दियों के अलावा गर्मियों के दिन में बाजरे का आटा नहीं टिकता, ख़राब हो जाता है। तो बार बार मार्केट से लाने की दिक्कत होती है, तो मैं इस तरह से जार में करके और इसमें रख देती हूँ। इसके अलावा है चीज़ स्लाइसेस, जो काम आती रहती हैं। साथ ही इसके अलावा मैंने रखा है सौंठ का पाउडर, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। और ये जो ड्राई जिंजर पाउडर होता है ये बहुत सी दवाइयाँ बनाने में काम आता है, या फिर चाय वगैरह में कभी कभी डाल के बना कर पीते हैं, या फिर किसी किसी सब्जी में भी काम आता है। तो मैं इसे जिंजर पाउडर बनाकर और फिर फ्रीज़र में स्टोर कर देती हूँ, तो फिर ये ख़राब नहीं होता इस तरीके से। और अब जैसा कि आप देख रहे हैं ये है नीचे का पोर्शन, मतलब फ्रिज एरिया। और इसमें सबसे पहले ये जो चिल ट्रे हमें मिली है, मैं इसका बहुत ही अच्छे से यूज़ करती हूँ। इसके लिए मैं आपको दिखा दूँ कि मैंने इस तरह की ली है एक ट्रे, जिसमें कि कोई भी छेद वगैरह नहीं है।
तो इस ट्रे में मैं क्या करती हूँ, ऐसे ऐसे जार में करके ड्राई फ्रूट्स स्टोर करती हूँ। और ये है वाइट चॉकलेट चिप्स, ये है डार्क चॉकलेट चिप्स। तो इस तरीके से करके जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स इसमें स्टोर करके रखे हुए हैं। और बीच में थोड़ा सा पिस्ता था, कटिंग पिस्ता गार्निशिंग के लिए। और ये है चांदी का वर्क, तो ये भी मैं इसी में रखती हूँ। और इस तरह से करके मैं इसे यहाँ पर रख देती हूँ, तो देखने में भी अच्छा लगता है और ऑर्गेनाइज वे में पड़ा होता है, जगह भी नहीं घेरता। तो इस तरीके से जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने इस तरह की ट्रे में लेकर और ये सारे ड्राई फ्रूट्स स्टोर किए हुए हैं। इसके बाद से मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि हमारे चिल्ड्रे की जो ये दूसरी छोटी सी ट्रे है इसमें मैंने क्या रखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारे बच्चों के आइटम हैं। एक्चुअली हमारे घर में 2 बच्चे हैं, तो ये चॉकलेट्स वगैरह रखी हैं, बच्चों की पसंद की टॉफ़ियाँ हैं, जेली टॉफ़ी और भी टॉफ़ियाँ, ये छोटे छोटे चॉकलेट्स। तो ये सारी चीज़ें मैं इसलिए रखती हूँ कि बच्चे कभी भी अचानक से रोने लगते हैं तो बाहर से हर बार कौन लेके आए, तो मैं यहाँ पर रखती हूँ जिससे कि बच्चों को दिखता भी नहीं है कि मैंने क्या रखा है। और जब बच्चे रोते हैं तो मैं उन्हें निकाल कर भी दे देती हूँ। तो इस तरह से मेरा काम आसान होता है। और मेरे घर में बाकी सब भी चॉकलेट प्रेमी हैं, तो घर के बच्चे भी खाते हैं, बड़े भी खाते हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर ड्राई फ्रूट और यहाँ पर चॉकलेट और टॉफ़ी वगैरह स्टोर करके रखी हुई है। तो इसके बाद आते हैं चिल्ड्रे के नीचे वाली शेल्फ पे। तो यहाँ पर हमारी जो फर्स्ट शेल्फ है, यहाँ पर मैंने 2 बास्केट रखे हैं जैसा कि आपको दिख रहा है। तो आपको मैं बास्केट्स में दिखाती हूँ कि क्या क्या सामान मैंने रखा हुआ है। तो ये है मेयोनीज़ की बॉटल, मैं मेयोनीज़ रखती हूँ इस बॉटल में क्योंकि मेरी बेटी को सैंडविच बहुत ज़्यादा पसंद है। साथ ही ये सॉस की बॉटल है, टोमेटो सॉस की। और ये जैम जो कि अभी खर्च में है, मतलब इसमें से मैं निकाल कर खर्च करती हूँ। साथ ही न्यूटीला है, बच्चों के घर में बहुत काम आती है, बच्चे ब्रेड वगैरह पे लगा के खाते हैं। इसके अलावा इस डिब्बे में मैंने थोड़ी सी गुड़ रखी हुई है क्योंकि गुड़ थोड़ी ख़राब सी हो रही थी, तो इसे मैंने इस डिब्बे में करके और यहाँ पर स्टोर किया हुआ है। क्योंकि गर्मी के दिन है तो गुड़ थोड़ी चिपचिपी सी हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पर बीच वाले हिस्से पे मैंने रखा हुआ है मिर्च का बना हुआ अचार। तो इसे मैंने कांच की बरनी में करके रखा हुआ है क्योंकि मिर्च की अचार ये कम तेल की है तो बाहर ख़राब हो सकती है, इसलिए मैंने इसे एक बार यहाँ बीच में रखा हुआ है। तो इस तरह की 2 बर्नियाँ वहाँ अंदर पड़ी हुई हैं। और अब आते हैं इस सेकंड बास्केट पे। ये भी मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें मैंने क्या क्या स्टोर किया हुआ है। तो यहाँ पर रखा हुआ है दही, मिष्टी दही है, साथ ही ये है ब्रेड स्प्रेड। और ये मैं पूरी बड़ी पैकेट लेकर आती हूँ तो ये 2-3 महीने चल जाती है। साथ ही ये शेज़वान सॉस, इसका भी मैं बड़ा पैक लेकर आती हूँ। तो ये आधा खर्च हुआ है और आधा जिससे कि आप देख रहे हैं मैंने रबड़ लगा कर रखा हुआ है। साथ ही मेयोनीज़ है, ये भी मैं 1 किलो का पैक लेकर आती हूँ, तो निकाल कर और डिब्बे में डाल देती हूँ। इसके अलावा बटर का डिब्बा जो कि मेरी बेटी रोटी में लगा कर खाती है, तो इसमें मैं थोड़ा बटर निकाल कर और रख देती हूँ। और ज़रूरत होती है तो माइक्रोवेव में मेल्ट भी कर लेती हूँ, तो इसे मैं रख देती हूँ। इसके बाद से यहीं पे फर्स्ट सेल पर ही मैंने 2 ऑर्गेनाइज़र लगा कर रखे हुए हैं। ये ऑर्गेनाइज़र आपको ऑनलाइन बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। तो इन्हें निकाल कर फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें मैंने क्या रखा हुआ है। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं सूती कपड़े में लपेट कर मैंने जो आज मुझे सब्ज़ी बनानी है वो मैंने पहले से कट कर रख दी है। तो इस तरह से लगभग हर लेडीज़ करती हैं, तो आप सूती कपड़े में ही रखें तो सब्जियों की नमी बनी रहती है। तो इस तरीके से हम इस सब्ज़ी को रखते हैं। और इसके बाद से मेरा यह सेकंड ऑर्गेनाइज़र, तो इसे मैंने निकाल लिया है और इसमें मैंने लगाया टिश्यू पेपर। और इसमें कुछ मोटी मिर्ची थी अलग टाइप की, तो ये मैंने अलग से धुल कर और इनकी डंडियाँ निकाल कर इस तरीके से रख दी हैं। तो टिश्यू पेपर जो है मिर्च की नमी सोख लेता है और उसे ख़राब नहीं होने देता, तो इसे मैं इस तरीके से रख देती हूँ। और अब आते हैं सेकंड शेल्फ पर, जहाँ पर यहाँ पर एक और बास्केट रखी हुई है और ये स्पेशली ब्रेड की बास्केट है जैसा कि आप देख रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने ब्राउन ब्रेड और ये वाइट ब्रेड लेकर रखी है, थोड़ी सी वाइट ब्रेड पहले की बची थी ये भी रखी है। साथ ही ये है बच्चों का केक, तो बच्चे बहुत प्रेम से खाते हैं, तो इस तरह का एक आध केक का पैकेट मैं हमेशा रखती हूँ। तो इसके लिए भी मैंने बास्केट रखा हुआ है जिससे ऑर्गेनाइज रहे और बच्चों को दिक्कत ना हो निकालने में। और इसके बाद सेकंड शेल्फ का ये हिस्सा मैं दिखाती हूँ जहाँ पर मैंने कुछ लेफ्ट ओवर रखे हुए हैं। तो ये है स्प्राउट वगैरह जिसमें मैं चना, मूंगफली, मूंग ये सब भिगाकर हम लोग नाश्ते में खाते हैं। तो ये मैं इस तरीके के कांच के कंटेनर में रखती हूँ। ये ग्लास कंटेनर है, ये भी मैंने ऑनलाइन मंगाया था, आप लोग को भी ये ऑनलाइन मिल जाएंगे। और सेकंड कंटेनर में जैसा कि मैंने दिखाया कि मैं आटा रखती हूँ और इस पर मैं लगाती हूँ क्लिंग रैप इस तरीके से जैसा कि आप देख रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर क्लिंग रैप लगाकर और ग्लास कंटेनर में आटे को भी रखा हुआ है। इसके अलावा थर्ड कंटेनर है जिसमें कि कुछ पेड़े रखे हुए हैं, क्योंकि मेरी बेटी को पेड़ा बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं फ्रिज में हमेशा इस तरह के पेड़े वाली मिठाई ज़रूर रखती हूँ, तो बच्चे बहुत मन से खाते हैं। और यहाँ पर रखा हुआ है दूध, क्योंकि जब बच्चे वगैरह सब लोग पी लेते हैं दूध का काम खत्म हो जाता है, तो मैं क्या करती हूँ इसे लोटे में शिफ्ट कर देती हूँ और लोटे में शिफ्ट करके ढककर फिर फ्रिज में डाल देती हूँ। साथ ही कुछ और चीज़ें हैं
यहाँ पर रखी है दही, ये भी है कांच का कंटेनर। तो मैं ज़्यादातर फ्रिज में कोशिश करती हूँ कि ग्लास के कंटेनर हों। और इसके अलावा ये है बॉइल्ड आलू। जैसा कि आप देख रहे हैं बॉइल्ड आलू होता है तो बच्चों के टिफ़िन वगैरह में बहुत काम आता है। इसके अलावा जो पीछे की जगह है, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा, मैं आपको दिखाती हूँ, करी पत्ते को स्टोर करके रखा हुआ है। करी पत्ते को इस तरह से टिश्यू पेपर लगाकर किसी एयरटाइट डिब्बे में रख देती हूँ तो करी पत्ता काफ़ी दिन तक चलता है। साथ ही यहाँ पर दूसरे डब्बे में नारियल की थोड़ी सी चटनी रखी हुई है। तो ये नारियल की लाल मिर्च वाली चटनी है जो कि मेरे हस्बैंड की बहुत ज़्यादा फेवरेट है और मैं बनाकर फ्रिज में डाल देती हूँ इस तरीके से। तो ये रहा मेरा दूसरा शेल्फ। और आप देख सकते हैं कि फ्रिज में रोशनी की कमी नहीं है, रोशनी काफ़ी है इतना सामान रखने के बावजूद भी। और अब मैं आपको दिखाती हूँ ये ऑर्गेनाइज़र, ये जो 2 ऑर्गेनाइज़र मैंने सेकंड शेल्फ में भी नीचे की साइड लगाए हुए हैं। तो इसे भी मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें मैंने क्या रखा है। यहाँ पर भी सूती कपड़े में लपेट कर आप देख सकते हैं कि शिमला मिर्च है और टिंडे रखे हुए हैं। टिंडे कम थे तो मैंने इन्हें यहाँ पर सूती कपड़े में इस तरह से लपेट कर और रख दिया है। तो सूती कपड़े से क्या होता है, सब्ज़ी की नमी बनी होती है, सब्जियां सूखती नहीं हैं। तो जो सब्जियां कम होती हैं उन्हें मैं यहाँ पर ऑर्गेनाइज़र में रखती हूँ। तो इस तरीके से हम इसे लगा देते हैं। दूसरे साइड का ऑर्गेनाइज़र भी मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर भी इस तरह से कपड़े में लपेट कर हरी मिर्ची रखी हुई हैं। तो हरी मिर्ची को मैंने धुलकर डंडे काट दिए थे, मतलब निकाल दिए थे, और पानी सुखाकर सूती कपड़े में लपेट कर यहाँ रख दिया है। तो इस तरीके से जो है ऑर्गेनाइज़र में भी हम काफ़ी कुछ चीज़ें रख सकते हैं। इससे क्या होता है, हमारी जगह की बचत भी होती है। इसके अलावा सेकंड शेल्फ के जो सबसे नीचे का हिस्सा है, मतलब इस स्लाइडर के ऊपर वाला हिस्सा, इसमें मैं क्या करती हूँ, वो चीज़ें रखती हूँ जो कि हम अभी तुरंत यूज़ नहीं करते हैं और ख़राब होने का डर होता है। जैसे कि ये केचप का पूरा बड़ा पैकेट है, ये सूजी है, इसके अलावा यहाँ पर पापड़ रखे हैं और इसके अंदर भी मैंने बहुत सारी चीज़ें रखी हुई हैं। तो जैसे ये छोटी सी जगह है तो मैं इसका यूज़ इस टाइप के पैकेट्स वगैरह रखने के लिए करती हूँ। तो ये रायते वाली बूंदी है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। यहाँ पर भी अंदर मखाने का पैकेट है। तो इस तरीके से करके मैं बहुत सारी चीज़ें यहाँ रखती हूँ। जो है बूंदी है तो मैं ऐसे अरेंज करती हूँ कि इमरजेंसी में ही निकालना होता है। साथ ही ये व्रत वाले जो है आटा है, सिंघाड़े का आटा। तो ये सारी चीज़ें जिन्हें कि हम ले तो आते हैं पर तुरंत खर्च नहीं होती, काफ़ी टाइम लगता है इन्हें खर्च करने में। तो ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पर अंदर अच्छे से अरेंज करके रखती हूँ, क्योंकि ये चीज़ें ज़्यादा जगह घेरती हैं। तो मैं इन्हें किसी बास्केट वगैरह में नहीं रखती और जगह इतनी होती है तो अच्छे से सारी चीज़ें डालकर और इन्हें जचा देती हूँ। और अब आपको मैं अपना ये स्लाइडर बॉक्स दिखाती हूँ। ये स्लाइडर होता है जिसमें मैं क्या करती हूँ कि फ्रूट्स रखती हूँ और फ्रूट्स को मैं ऐसे ही रख देती हूँ। इस फ्रिज को मैं 3 से 4 सालों से यूज़ कर रही हूँ, पर जब भी मैं ऐसे फ्रूट्स रखती हूँ तो ये फ्रूट्स 15-20 दिन या फिर महीने भर भी चल जाते हैं। मैंने कभी फ्रूट्स को पॉलीथीन वगैरह में नहीं रखा। और यहाँ पर मैंने एक टोकरी में करके लहसुन रखे हुए हैं। लहसुन को मैंने पॉलीथीन लगा दिया है क्योंकि ये नेट की टोकरी है तो छिलके वगैरह झड़ के इसमें आते हैं, तो इसे पॉलीथीन में रखा है। साथ ही ये नींबू है जिसे मैं नारियल का तेल लगाकर और फिर एयरटाइट डिब्बे में रखती हूँ। तो नींबू हमारे काफ़ी दिनों तक चल जाते हैं। तो नींबू को मैंने नारियल तेल लगाया है और इस डिब्बे में करके यहाँ रख दिया है। इसके अलावा सिंघाड़े हैं जिसे मैंने पॉलीथीन बैग में रखा है। साथ ही ये एप्पल है, पोमोग्रेनेट हैं। तो इस तरह के फ्रूट्स जो होते हैं वो मैं इसी स्लाइडर में रखती हूँ। और यहाँ पर ये ऑप्शन दिया हुआ है तो आप चाहें तो इसे घुमा सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे बीच में रखती हूँ। तो इस तरह से क्या होता है कि इसकी जो ठंडक है वो अंदर एकदम बराबर रहती है, बराबर बनी रहती है। तो आइए अब ये जो है फ्रिज का जो बास्केट है वो चेक कर लेते हैं। वो मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं सब्जियाँ कैसे रखती हूँ। और यहाँ पर मैं इस ऑप्शन का यूज़ करती हूँ क्योंकि इस तरह से करते हैं तो सब्जियों में ज़्यादा ठंडक जाती है और सब्जियों में पानी लग जाता है। तो यहाँ पर मैं इस तरह से नॉर्मल कंडीशन में इसे रखती हूँ। और यहाँ पर जैसे कि सब्जियाँ आप देख रहे हैं कि सब्जियों को मैंने जिप लॉक बैग में रखा हुआ है। तो इस तरह से बहुत सारी सब्जियाँ मैं लेकर आती हूँ, इन्हें जिप लॉक बैग में रखती हूँ। तो आप देख सकते हैं। और जो हल्के सब्जियाँ हैं जैसे पालक है, हरे प्याज के पत्ते हैं, इन्हें मैं ऊपर रखती हूँ। टमाटर है, इन्हें ऊपर रखा है। और जो भारी सब्जियाँ होती हैं, लौकी, पत्ता गोभी, गोभी वगैरह, उन सबको नीचे रखा हुआ है। तो यहाँ पर बहुत सारी सब्जियाँ रखी हैं। मैं हफ्ते भर की सब्जी एक साथ लाती हूँ और जिप लॉक बैग में इस तरह से रखती हूँ तो सब्जियाँ बिल्कुल ख़राब नहीं होती। जैसा कि आप देख रहे हैं सारी सब्जियाँ ताज़ी हैं। और ये सब्जियाँ मैं परसों ही लेकर आई थी, पर आप देख सकते हैं सारी सब्जियों में ताजगी बनी हुई है, ग्रीनरी बनी हुई है। तो सारी सब्जियों को मैं ऐसे जिप लॉक बैग में रखती हूँ। और हाँ, रखने से पहले कुछ सब्जियाँ जो धुलने लायक हैं जैसे बैगन वगैरह, तो उन्हें धुल कर और पोंछ कर फिर रखती हूँ। हरी पत्तियों को मैं पानी पेपर पे रख कर सुखाती हूँ और फिर जिप लॉक बैग में डालती हूँ। ग्रीन प्याज का भी, मिर्ची वगैरह जैसे दिखाया वैसे रखती हूँ। और अदरक को भी मैं जिप लॉक बैग में रखती हूँ। तो इस तरह से इसमें बहुत सारी सब्जियाँ रखी हुई हैं और ये मेरा हफ्ते भर का काम करेंगी। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और दिखाना चाहती हूँ कि ये जो मैंने मैट्स बिछाए हुए हैं सारे शेल्फ पर, जैसा कि आप देख रहे होंगे, ट्रांसपेरेंट है। और इन्हें मैंने घर पे बनाया है। इन्हें मैंने इंची टेप से नाप लिया शेल्फ्स को और मोटी शीट लाकर इसे कट कर लिया और इस पर बिछा दिया। तो इसकी सफाई करना ज़्यादा आसान होती है। नीचे कुछ गिर भी जाए तो आप सिर्फ इसे निकाल कर और साफ़ कर सकते हैं। तो इस तरह से ट्रांसपेरेंट होता है तो रोशनी भी काफ़ी अच्छी छनती है पूरे फ्रिज में।
और ये आपके शेल्फ़ ख़राब भी नहीं होते, गंदे भी नहीं होते। तो इस तरह से मैंने सारी चीज़ों पर, और यहाँ जो चिल्ट्रे है इसमें भी अंदर मैंने बिछा कर रखा हुआ है, यहाँ पर आप देख रहे हैं। तो सारे शेल्फ़ पर मैं इस तरह की ट्रांसपेरेंट शीट्स बिछा कर रखती हूँ। और अब देख लेते हैं फ्रिज के डोर में मैं क्या क्या स्टोर करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने बड़ा सा बटर रखा हुआ है, 500 ग्राम का एक साथ मैं लाती हूँ क्योंकि मेरी बेटी को बहुत ज़्यादा पसंद है। साथ ही ये जिंजर गार्लिक का पेस्ट है, थोड़े से फ्रूट जैम है, क्योंकि क्विक अगर बच्चों को लगाने होते हैं तो मैं इस तरह के भी रखती हूँ। जैसे टिफ़िन में देने हो तो मैं टिफ़िन में डालकर नहीं देती, पाउच दे देती हूँ, तो बच्चे वहीं पर लगा कर खा लेते हैं। और ये है सिनेमन पाउडर, इसे भी मैं स्टोर करके ही रखती हूँ। और फ्रिज के डोर का ये हिस्सा मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर मैं रखती हूँ बहुत तरह के एसेंस वगैरह। साथ ही बिरयानी में डालने का अलग एसेंस होता है, केक में डालने का अलग होता है। साथ ही ये केसर की डब्बी, ये भी मैं यहीं पर रखती हूँ। इसके साथ ये गुलाब जल है जो कि कभी कभी हमारे घर में आँखों में डालते हैं, तो इस सबको मैं यहीं स्टोर करके रखती हूँ। तो यहाँ पर ये मैंने एसेंस का पूरा एक केबिन बनाया हुआ है। इसके अलावा डोर की सेकेंड रो में यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग तरह के मसाले हैं। कश्मीरी लाल मिर्च है, सांभर मसाला, कैच का मसाला, किचन किंग, तो इस तरह से करके कुछ मसाले हैं जो कि मैं रोज़ यूज़ करती हूँ। तो इसलिए मैंने फ्रिज में रखती हूँ, अलग डब्बों में खाली नहीं करती, और एक दिन 2 दिन पे इनका यूज़ हो ही जाता है। साथ ही ये फैंटा की 2 बॉटल्स हैं बच्चों के लिए, अक्सर ला कर रखती रहती हूँ। और ये कुछ बिरयानी के मसाले जिन्हें कि मैंने खोल कर यूज़ किया हुआ है, तो वो मैं यहाँ रखती हूँ, और जो खुले नहीं हैं उन्हें मैं ऊपर फ्रीज़र में रखती हूँ। तो यहाँ पर इस तरीके से ये बिरयानी वाले मसाले खुले पड़े हैं। और इसके नीचे है पानी की बॉटल्स, साथ ही 2 सोडा वाटर की बॉटल्स, क्योंकि घर में बच्चों को छोले भटूरे बहुत पसंद है, सारे घर वालों को पसंद है, तो मैं सोडा वाटर रखती हूँ जिससे कि इंस्टेंट भटूरे बनाए जा सके। इसके अलावा सबसे नीचे की डोर वाले हिस्से में यहाँ पर है ये चॉकलेट ड्रेसिंग, मतलब चॉकलेट की सॉस है। साथ ही ये कोको पाउडर है, तो ये थोड़ा थोड़ा लीक होता है तो मैंने पॉलीथीन में बांध कर रखा है। साथ ही सॉसेस वगैरह हैं, चिली सॉस, टोमेटो सॉस, सोया सॉस, साथ ही ओरिगेनो, मिक्स्ड स्पाइस है। तो ये चाइनीज़ खाने का सारा आइटम मैं यहाँ रखती हूँ। केक का आइटम है ये। तो इस तरह से आपने देखा फ्रेंड्स कि कैसे मैंने फ्रिज में अपनी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करके रखा हुआ है। तो ऑर्गेनाइजेशन का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। एक बार आपको वापस से क्विक व्यू दे रही हूँ पूरे फ्रिज का। आई होप आपको मेरा ये ऑर्गेनाइजेशन का वीडियो अच्छा लगा होगा। मैट बिछाने का तरीका, ऑर्गेनाइज़र रखने का, साथ ही बास्केट्स का तरीका अच्छा लगा होगा। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। फिर मिलूँगी आपसे नए नए वीडियोज़ के साथ, नई नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।